दुनिया की सबसे बड़ी हार वही है जब तुम दूसरों की वजह से खुद को कमजोर मान लेते हो मित्र। असली ताकत लड़ने में नहीं बल्कि अपने क्रोध पर काबू पाने और शांत रहने में है। जिस दिन तुम फल की चिंता छोड़ दोगे उसी दिन से तुम्हारी तरक्की का रास्ता खुल जाएगा। परेशानी तुम्हें खत्म करने के लिए नहीं बल्कि तुम्हारे भीतर छिपे साहस को जगाने आती है। अहंकार छोड़कर देखो, तुम्हें अपने आसपास की हर चीज